अरे देखो बच्चों, यहाँ पर एक मिनी ट्रैक्टर बचा है और बाकी के मिनी ट्रैक्टर यहाँ से कहाँ चले गए। बच्चों देखो, इसकी ट्रॉली भी नहीं है। ओहो बच्चों, बाकी के ट्रैक्टर लगता है ट्रॉली लेकर खेत से मिट्टी लेने गए हैं। ओह वाह, लेकिन ये ट्रैक्टर तो यहीं रह गया और बाकी के ट्रैक्टर अभी तक नहीं आए मिट्टी लेकर। चलो देखते हैं खेत पे क्या हो रहा है बच्चों। चलो चलो ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। चलो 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 चलो। अरे ये इसने तो यहाँ पर ब्रेक मार लिया बच्चों, और लगता है बच्चों हम खेत पर ही पहुँच गए हैं। इसके आगे अरे ये क्या, अरे देखो खेत की जमीन के अंदर बच्चों ये क्या, यहाँ पर देखो क्या दबा हुआ है। ये क्या हो सकता है बच्चों। अरे कहीं ये मिनी ट्रैक्टर तो नहीं बच्चों हमारा। ओहो, ये तो मिनी ट्रैक्टर की छत है बच्चों, और बाकी का सारा मिनी ट्रैक्टर खेत की जमीन के अंदर धंस गया बच्चों। और लेकिन ट्रॉली कहाँ चली गई फिर। अरे बच्चों देखो, ट्रॉली तो यहाँ पर खड़ी है। वाह, और देखो मिट्टी भरने के लिए फावला भी रखा हुआ है। बच्चों ट्रॉली तो खेत पर आराम से खड़ी है, लेकिन इसका ट्रैक्टर देखो खेत की जमीन के अंदर धंस गया। और बच्चों इसी के पास में अरे देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक और मिनी ट्रैक्टर इसी तरह से देखो यहाँ मिट्टी के नीचे धंस गया खेत पर। सिर्फ छत दिखाई दे रही है बच्चों, लेकिन इसकी ट्रॉली, अरे वाह, ट्रॉली तो आराम से खड़ी हुई है बच्चों। और देखो फावला भी रखा हुआ है, बहुत बढ़िया। और देखो बच्चों, अरे यहाँ पर तो एक और ट्रॉली भी खड़ी है। वाह, लेकिन इसका ट्रैक्टर नहीं है क्या। अरे देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक और मिनी ट्रैक्टर, ये भी देखो खेत की जमीन के अंदर धंसा गया बच्चों। और इसी के पास में ओहो देखो बच्चों, यहाँ पर तो एक और मिनी ट्रैक्टर की छत दिखाई दे रही है, और मिनी ट्रैक्टर तो जमीन के अंदर धंस गया बच्चों। इस ट्रैक्टर की ट्रॉली कहाँ गई। ओहो ट्रॉली यहाँ है, और बच्चों फावला भी रखा हुआ है, बहुत बढ़िया। बच्चों देखो एक और ट्रॉली भी खड़ी है, और इसका ट्रैक्टर ओहो ये धंस गया बच्चों खेत की जमीन के अंदर। इसकी भी छत दिखाई दे रही है बच्चों। बच्चों सभी ट्रैक्टर की तो देखो सिर्फ छत दिखाई दे रही है, और पूरे के पूरे ट्रैक्टर जमीन के अंदर धंस गए। बच्चों ये ट्रैक्टर मिट्टी लेने आया था, हमें इसको निकालना पड़ेगा, उसके बाद ही ट्रॉली में मिट्टी लेकर जाएगा। चलो बच्चों इस ट्रैक्टर को निकाल लेते हैं मिट्टी हटा कर के। ओ ये देखो यहाँ मिट्टी में ही धंस गया है बच्चों, ये खेत की मिट्टी में। ओ ये देखो निकाल लेते हैं। अरे निकल जाओ ट्रैक्टर। ओ वाह, ये निकल गया ट्रैक्टर। ट्रैक्टर आ जाओ, देखो तुम मिट्टी लेने आए थे ना, अब भर देंगे तुम्हारी ट्रॉली को जोड़कर, क्योंकि तुम्हें निकाल दिया है ना। चलो बच्चों इसमें मिट्टी निकाल कर भर देते हैं ट्रॉली में। ये देखो और भरेंगे। वाह, और भर देंगे बच्चों। ओ बहुत बढ़िया। चलो ट्रैक्टर अब जा सकते हो, तुम्हारी ट्रॉली भी भर गई, जाओ। ओ बच्चों एक ट्रैक्टर तो गया। बच्चों इस ट्रॉली का ट्रैक्टर निकालेंगे। ये देखो जमीन के अंदर धंस गया, चलो निकाल लेंगे। ये देखो बच्चों, ये रहा जमीन के अंदर। निकल जाओ ट्रैक्टर, तुम्हें मिट्टी लेकर जानी है खेत से। ओ वाह, ये निकल के आ गया। यहाँ पर खड़े हो जाओ, देखो तुम्हारी ट्रॉली जोड़ेंगे हम, और देखो मिट्टी भर देंगे खेत की जमीन से। ये देखो, ओ वाह, ओ देखो बच्चों ये भर गई ट्रॉली, बहुत बढ़िया। जाओ ट्रैक्टर ले जाओ। ओ बच्चों एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों एक ये ट्रॉली है, और इसका ट्रैक्टर भी जमीन के अंदर धंस गया खेत पर। चलो निकाल लेते हैं इसको। ये देखो बच्चों निकाल लेंगे धीरे धीरे। चलो निकल जाओ ट्रैक्टर। ओ वाह, ये निकल गया, बहुत बढ़िया। तुम भी यहाँ पर खड़े हो जाओ, तुम्हारी ट्रॉली जोड़ेंगे हम, और बच्चों खेत की जमीन से मिट्टी निकाल कर भर देंगे। ये देखो, वाह, ओ देखो बच्चों ये भर गई ट्रॉली। जाओ ट्रैक्टर, तुमको भी निकाल दिया, तुम भी ट्रॉली ले जाओ, जाओ।
ओ बच्चों, एक और ट्रैक्टर चला गया। देखो बच्चों, इस वाली ट्रॉली का ट्रैक्टर ये फंसा हुआ जमीन में। चलो निकाल देंगे इसको भी बच्चों। ये देखो जमीन में धंस गया बच्चों, ये भी मिट्टी लेने ही आया था। अरे निकल जाओ। ओ बहुत बढ़िया, ये निकल के आ गया। अब इसकी ट्रॉली जोड़कर बच्चों खेत की जमीन से ही भर देंगे मिट्टी। ये देखो, वाह। ओ देखो बच्चों, ये भर गई ट्रॉली। बहुत बढ़िया। ट्रैक्टर तुम भी जाओ, अब तो जाओ। ओ बच्चों, गया ट्रैक्टर। देखो बच्चों, एक यहाँ पर ये ट्रैक्टर भी धंस गया है जमीन के अंदर। चलो निकाल लेंगे इसको। चलो चलो ट्रैक्टर, तुम भी निकल जाओ। चलो चलो, मिट्टी लेकर जानी है, निकल जाओ। बहुत बढ़िया बच्चों, इसकी भी ट्रॉली जोड़ लेते हैं और बच्चों मिट्टी भर देंगे जमीन की। ये देखो, वाह। वो देखो बच्चों, ओ बहुत बढ़िया, ये ट्रॉली भी भर गई। ट्रैक्टर जाओ। चलो चलो, तुम भी चले जाओ, अब तो जाओ, खेत से ले जाओ मिट्टी। बच्चों गया ट्रैक्टर। देखो बच्चों, हमने जमीन के अंदर से खेत से सभी ट्रैक्टर निकाल दिए यहाँ से। बच्चों नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बाय बाय।